गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप। आज मैं आपको जो ब्रीदिंग एक्सरसाइज हैं, जो लोग ब्रीदिंग की प्रॉब्लम से परेशान हैं उनके लिए कुछ योग प्राणायाम बताऊंगा। तो उनको करना है नित्य। तो ब्रीदिंग एक्सरसाइज अगर करेंगे तो निश्चित रूप से उनको फायदा होगा। तो सबसे पहले तो आप योगिक क्रियाएं कर लें, जैसे सूक्ष्म व्यायाम कर सकते हैं। इसके बाद आसन में, जैसे कि आसन आपको करना है, आसन में तो आप कर सकते हैं जैसे कि सूर्य नमस्कार कर सकते हैं, उत्तान पादासन कर सकते हैं, पादस्तासन कर सकते हैं, सर्पासन कर सकते हैं, मत्स्यासन कर सकते हैं, वज्रासन कर सकते हैं। और इस तरह से ये आसन करेंगे। सूर्य नमस्कार के लगभग 12 से 13 राउंड कर सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। और इसके पश्चात आप अब जैसे कि अब आपको जो ब्रीदिंग एक्सरसाइज, नॉस्ट्रिल वाली एक्सरसाइज करना है, तो सबसे पहले नाड़ी शोधन करेंगे। नाड़ी शोधन प्राणायाम, तो सबसे पहले देखिए, एक दाहिनी नॉस्ट्रिल को बंद किया, दाहिनी ऐसे करना है आपको। दाहिनी नॉस्ट्रिल को बंद करेंगे और धीरे धीरे सांस खींचेंगे अंदर। अब दाएं को बंद करके बाएं से लेना है, फिर दाएं से छोड़ना है, फिर दाएं से लेना है, बाएं से छोड़ना है। इस तरह से ये क्रम चलता रहेगा। नाड़ी शोधन प्राणायाम। इसके बाद आप कपाल अनुलोम विलोम कर सकते हैं। अनुलोम विलोम में भी यही है, बस अनुलोम विलोम थोड़ा ब्रीदिंग यानी साउंडलेस करते हैं। तो ऐसे ऐसे करेंगे, बिल्कुल आवाज़ नहीं आएगी, बिल्कुल धीरे से आंखें बंद, बिल्कुल आराम से सांस लें। ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज हो जाएगी। इसके पश्चात आप कपालभाति प्राणायाम कर सकते हैं। कपालभाति में क्या है कि आपको, जैसे कपालभाति प्राणायाम में सीधे बैठेंगे आप, श्वास को बाहर फेंकना है आपको। श्वास आपकी खाली पेट करना है। ये सारे आसन और प्राणायाम आपको, जैसे सुखासन में बैठ, पद्मासन में बैठ जाए और ऐसे बैठ के सीधे बैठेंगे। इस तरह से ये कर सकते हैं आप। इसके पश्चात आप तेजी से कर सकते हैं, जैसे नाड़ी चंद्रभेदी प्राणायाम। चंद्रभेदी में यानी दाहिनी नोस्ट्रिल से पूरक करना है, बाएं से रेचक करना है। दाहिनी नोस्ट्रिल से लेना है, बाएं से, माफ कीजिएगा, आपको ये सूर्यभेदी होता है। अगर दाहिने से लेंगे, बाएं से छोड़ेंगे तो सूर्यभेदी प्राणायाम है। और दाहिनी नोस्ट्रिल को बंद करना है और बाएं से लेना है तो ये आपका चंद्रभेदी प्राणायाम। जो लोग हाई ब्लड प्रेशर, जिनको पसीना बहुत आता है, जो अवसाद में रहते हैं, तनाव में रहते हैं, उनके लिए ये बहुत ही चंद्रभेदी प्राणायाम बहुत सहायक है। इसके अलावा जो मैंने अभी प्राणायाम बताए हैं, जैसे कि कपालभाति, भस्त्रिका और अनुलोम विलोम, नाड़ी शोधन, ये सारे ही प्राणायाम इन सारी समस्याओं को, ब्रीदिंग को आपको नॉर्मल करते हैं। इसके पश्चात देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले दाहिनी नोस्ट्रिल को बंद करेंगे और बाएं से सांस खींचेंगे। जो लोग हाई ब्लड प्रेशर से पीड़ित हैं उनको कुंभक नहीं लगाना है। कुंभक यानी रोकना ब्रीदिंग को। अगर आप सांस लेते हैं, होल्ड नहीं करना है आपको, लेना यहाँ से छोड़ देना है, लेना यहाँ से छोड़ देना है, लेना यहाँ से छोड़ देना है। यानी बाएं से लेना है, दाएं से छोड़ना है, बाएं से लेना है, दाएं से छोड़ना है। ये है आपका नाड़ी शोधन चंद्रभेदी प्राणायाम, माफ कीजिएगा, चंद्रभेदी प्राणायाम। चंद्रभेदी में आपका बाएं नॉस्ट्रिल से आप सांस लेते हैं, दाएं से छोड़ते हैं। ये आप 5 से 10 मिनट कर सकते हैं।